किसान भाइयों, जो सिरोही बकरी की नस्ल होती है वो राजस्थान प्रदेश के सिरोही, अजमेर, उदयपुर और राजसमंद ज़िले में प्रमुख रूप से पाई जाती है। इस नस्ल की खासियत यह होती है कि इस नस्ल में हल्के भूरे या फिर गहरे भूरे रंग के धब्बे होते हैं, या फिर पूरी जो बकरी होती है वो भूरे रंग की भी हो सकती है। इसके जो कान होते हैं वो पत्ती की तरह लंबे लटके हुए होते हैं, तथा जो ये बकरी होती है इसकी खासियत होती है कि यह एक द्विप्रयोजनी बकरी की नस्ल है, अर्थात इसको दूध एवं मांस के उत्पादन के लिए, दोनों के लिए पाली जाती है। यहाँ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो एक बकरी सिरोही नस्ल की होती है उसका दूध देने की मतलब प्रतिदिन की क्षमता औसत जैसे अपन निकालें तो लगभग सवा किलो से लगभग 1.5 किलो इसका प्रतिदिन का दूध अपने को बैठता है। और साल में जो इसकी मादा है उसमें बच्चे देने की क्षमता लगभग 2 बार वो बच्चे देती है, और एक बार में इसकी 2 बच्चे देने की क्षमता काफ़ी अधिक होती है। संभावना मतलब काफ़ी 2 बच्चे देने की होती है। अतः इस बकरी की मांग हमारे पूरे भारत देश में सर्वाधिक है। इसके साथ साथ इसकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो भी काफ़ी अच्छी होती है, और ये सारे वातावरणों में अपने आप को ढालने के अनुरूप होती है। इस वजह से भी पूरे भारत देश में जो हमारी राजस्थान की जो ये सिरोही नस्ल है ये फैल चुकी है। जो नस्ल से संबंधित जो गुण हैं उनको बारीकी से हमें परख लेना चाहिए पशुओं में। इसके अलावा जैसे ये देखना चाहिए कि हमें उनकी जो शारीरिक वृद्धि है वो अच्छी होनी चाहिए। अधिक दूध देने वाली बकरियों की जो संतति हैं उनको आगे अपने रेवड़ में शामिल करना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया कि जो हमारी सिरोही नस्ल की बकरी है तो उसमें जो चितकबरा संपूर्ण भूरा रंग है, या फिर जो भूरे और गहरे हल्के भूरे रंग की जो धब्बे वाली बकरियां हैं उन्हें ही अपने रेवड़ में शामिल करना चाहिए, ताकि उनकी जो आनुवंशिक आगे जो संततियां पैदा होंगी वो भी आपकी बिल्कुल प्योर जो नस्ल है वो मेंटेन हो सके।